अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ये मोटर बाइक हो और सहरा हो तो फिर क्या कहने। जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम जी। जी भाईजान, हमें इसके बारे में गाइड करें, कौन सा मॉडल है। ये जो बड़ा मॉडल है मेरे पास, ये 110 सीसी है इसका इंजन। इसमें पेट्रोल वाला सिस्टम है और इसमें ज़्यादा बच्चे जो हैं शौकीन के लिए यूज़ करते हैं, कॉलोनीज़ में, आउट ऑफ ग्राउंड में, और इसके अलावा सहरा वगैरह में इस्तेमाल करने के लिए है। बहुत अच्छी, बहुत पायदार चीज़ है और इसमें ज़्यादा सेफ्टी ये है कि बच्चा इसमें गिर नहीं सकता। बड़ा चलाए, बच्चा चलाए, इसमें कोई इशू नहीं है। यानी फार्म हाउस वगैरह में और जो है वो जी जी, खुले रोड्स हों तो बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। यानी चीज़ है जी बच्चों के लिए। उसमें कोई आपको ख़तरे वाली चीज़ ही नहीं है कि ये गिर जाएगी, साइड पे जाएगी। फोर व्हील है, ये पूरी एक किस्म की छोटी कार है बच्चों के लिए, जो इस्तेमाल कर सकते हैं बच्चे शौक के लिए। जी नाजरीन, आपने इसके बारे में जाना है। इसको क्या नाम दिया गया है जी इस गाड़ी को? इस गाड़ी को हमने तो नाम दिया है, सहराई नाम दिया है। सहराई बाइक। सहराई बाइक नाम। जी माशाल्लाह जी, सहराई बाइक नाजरीन। और प्राइस इन दोनों की? इसकी प्राइस है, छोटा मॉडल हमारे पास अवेलेबल है इसमें, वो है 1,90,000 में। और इसमें बड़े वाला जो मॉडल है, छोटा मॉडल है 70 सीसी में इसका इंजन है। बड़ा वाला जो मॉडल है उसमें 110 सीसी मॉडल है, ये है 2,50,000 की, वो है 1,90,000 की। मुख्तलिफ़ वीडियोज़ में देखा और आज इसके ऊपर मैं ख़ुद बैठा हूँ, बहुत अच्छी फीलिंग आ रही है। अगली वीडियो तक अपने होस्ट मोहम्मद इरफान खाली को इजाज़त दीजिए। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफ़िज़।